أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن وله الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على النبي الأمي القرشي الهاشمي المكي المدني الأبتحي التهامي العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا درود پڑھ دیجئے محمد ایزان گرامی قدر آج کی رات شب جمعہ ہے اور شب جمعہ کی بہت سے نام روایات کے اندر بیان ہوئے ہیں یہ رات شب دعا بھی کہلاتی ہے شب مغفرت بھی کہلاتی ہے شب توبہ بھی کہلاتی ہے شب ایصال مرحومین بھی کہلاتی ہے اور شب امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام بھی کہلاتی ہے اور اسی طرح سے شب زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہے بہت سارے اعمال آج کی رات کو انجام دینے چاہیے جیسے بالخصوص دعائے کمیل کی تلاوت کرنا زیارت امام حسین پڑھنا اور اسی طریقے سے کل کے دن بھی بہت سارے اعمال ہیں جو انجام دینے چاہیے غسل جمعہ ہے نماز جمعہ ہے سورہ جمعہ کی تلاوت کرنے کی بہت ساری اہمیت بیان کی گئی ہے بلکہ روایت کا جملہ یہ ہے کہ جو شخص نماز جمعہ نہیں بھی پڑھتا ہے چونکہ غیبت کے زمان میں نماز جمعہ واجب نہیں ہے واجب تخیری ہے چاہیں تو آپ نماز ظہر بھی پڑھ سکتے ہیں تو اگر کوئی شخص نماز جمعہ نہیں بھی پڑھتا ہے تب بھی سورہ جمعہ پڑھنے کے بارے میں آیا ہے کہ اگر کوئی شخص سورہ جمعہ کی روز جمعہ تلاوت کرتا ہے تو پروردگار اتنے افراد کے نسبت جنہوں نے سورہ جمعہ پڑھا ہے اور جنہوں نے سورہ جمعہ نہیں پڑھا ہے ان سب کی تعداد کے برابر ثواب اس شخص کو دیتا ہے جس نے ایک سورہ جمعہ پڑھا اور سورہ جمعہ کے پیغامات بھی بہت خوبصورت ہیں جو ہر ہفتہ انسان کو یاد رکھنے چاہیے ریوائز کرتے رہنے چاہیے اسی طریقے سے ہر جمعہ کہا گیا کہ سورہ جمعہ کے علاوہ سورہ منافقین کی بھی تلاوت کریں تاکہ منافقین کی بھی پہچان ہوتے رہیں انسان کو اندازہ ہو کہ منافقین کی پہچان کیا ہے تو یہ کئی ساری باتیں ہیں کہ جمعہ کے دن کے بارے میں ہیں اور ایک بڑی خوبصورت حدیث بھی ہے جس میں نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرماتے ہیں نبی اکرم شاہ فرماتے ہیں کہ فضل علی علی هذه الامه كفضل ليله الجمعه علی سائر الليالي فرماتے ہیں کہ جس طرح سے شب جمعہ کو ساری راتوں پر فضیلت حاصل ہے اسی طریقے سے علی کو ساری امت پر فضیلت اور ایک اور روایت کا جملہ ہے جس سے ملتا جلتا ہے جس میں نبی اکرم شاہ فرماتے ہیں کہ فضل علی علی هذه الامه كفضل يوم الجمعه علی سائر الايام ایک جملہ شب جمعہ کے بارے میں تھا دوسری حدیث کا جملہ روز جمعہ کے بارے میں کہ جس طریقے سے دنوں میں سب سے زیادہ فوقیت اور فضیلت روز جمعہ کو حاصل ہے اسی طریقے سے امت میں سب سے زیادہ بڑی فضیلت علی ابن ابی طالب صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صل علی محمد
और फिर एक और मकाम पर नबी अकरम ने यह भी इशारा फरमाया है कि जुमे के दिन कैसा दिन है, यौमुल जुमअती सय्यदुल अय्याम व अअज़म इंदल्लाह मिन यौमिल ज़ुहा व यौमिल फितर। फरमाते हैं कि जुमे का दिन सारे दिनों का सरदार है और इतना बड़ा सरदार है कि जुमे का दिन फजीलत रखता है यौम फितर से भी और यौम कुर्बान से भी। ईद फितर से भी ईद कुर्बान से भी ज्यादा बा फजीलत है परवरदिगार के नजदीक जुमे का दिन। और जुमे का दिन जो सरदार है सारे दिनों का, कहा ए अली आपकी मिसाल जुमे के दिन की तरह है। दिनों के सरदार रोजे जुमा है, इंसानों के सरदार अली इब्ने अबी तालिब। तो चूंकि ये मुनासिबत भी है मौला मुत्तकियान से और आजकल एक गुफ्तगु भी काफी चली हुई है तो मुनासिब समझते हैं कि उस गुफ्तगु पर आज बात करें। वो ये है कि या अली मदद कहना ये दुरुस्त नहीं है, और चूंकि जो ये बात करने वाले हैं उनकी फॉलोइंग भी ज्यादा है, लोग सुनते हैं अपने आप को वो इल्मी किताबी कहते हैं, तो ऐसे अफराद से बात करने में लुत्फ भी आता है कि जब उनसे बात की जाए तो वो सामने से न गाली से जवाब दे न गोली से जवाब दे, तो लुत्फ आता है कि उनकी बात क्या कोई जवाब दिया जाए, कोई बात की जाए। हमारे भी आलिम दीन ने उन पर गुफ्तगू की थी, फिर उन्होंने सामने से जवाब दिया, फिर हमारे आलिम दीन ने बात की, तो बात थोड़ी सी है हमारे नौजवानों के लिए कंफ्यूजन का सबब बन गई है। तो आज हम कोशिश करेंगे कि सादे अंदाज में दो जमा दो चार की तरह इस मसले को हल करने की कोशिश करेंगे। देखिए कुरान करीम की आयत जरूर है कि इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। हम कुरान में ये अकीदा रखते हैं और रोजाना नमाज के अंदर ये पढ़ते हैं कि परवरदिगार हम सिर्फ तेरी इबादत करते हैं और हम सिर्फ तुझसे मदद चाहते हैं। इसका मतलब इबादत होगी और नमाजें होंगी तो किसके लिए? अल्लाह के लिए। और अगर मदद मांगेंगे तो किससे? अल्लाह से। अब लोग ये कहने वाले हैं कि देखिए इबादत में किसी के सामने आप नहीं झुक सकते, इबादत में किसी का नाम नहीं आता, अगर किसी का जिक्र आता है तो सिर्फ परवरदिगार का नाम, परवरदिगार की याद, परवरदिगार के सामने इंसान को झुकना है। लेकिन अजीब बात यह है कि जो इबादतों में सबसे बड़ी इबादत है उस नमाज का आगाज जिस आजान से होता है उस आजान के अंदर भी खुदा ने अपने नाम के साथ मोहम्मद मुस्तफा का नाम रखा। तो सवाल तो अब यह है कि आपने कहा था इबादत सिर्फ खुदा की है, खुदा की बात करते करते मोहम्मद कहां से आ गए, खुदा की बात करते करते रसूलुल्लाह कहां से आ गए, तो सामने से क्या जवाब देंगे? जवाब ये देंगे क्योंकि खुदा ने कहा है कि ऐसी बात करो, इसलिए हम ऐसी बात कर रहे हैं। तो अब मालूम ये हो गया कि इबादत वो होती है जो हुक्म खुदा के मुताबिक हो और मदद भी वैसे ही मांगी जाती है जो हुक्म खुदा के मुताबिक। और अगर जानना चाहते हैं कि हुक्म खुदा क्या है तो कुरान की दूसरी आयत में फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वबतगू इलैहिल वसीला, ऐ साहिबान ईमान अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो और उस तक पहुंचने के लिए वसीला तलाश। और जब हम ये कहते हैं कि देखिए नमाज के अंदर अजान के अंदर आपको नबी अकरम का जिक्र मिलेगा, नमाज के अंदर हत्ता तशहुद के अंदर नबी अकरम का जिक्र है, नबी अकरम की गवाही है, बल्कि इमाम शाफी ने फरमाया था कि तशहुद के बाद जो दुरूद भेजा जाता है वो दुरूद इतना बड़ा वाजिब है कि अगर मुसलमान उस दुरूद को ना पढ़े तो मुसलमान की नमाज नमाज नहीं। अब समझ में आया, तुम्हारी नमाज नमाज नहीं है अगर मोहम्मद वाले मोहम्मद का जिक्र ना। ये ज़वाद मुकद्दसा है। जब हम इस तरह से बात करते हैं तो सामने से एक और जवाब आता है, कहते देखिए नमाज का तरीका तो वो है जो खुदा ने बता दिया कि नमाज ऐसी पढ़ी जाएगी, अजान दी जाएगी, इकामत दी जाएगी, नमाज के अंदर ये चीजें अदा करना जरूरी है, हम वैसी नमाज पढ़ते हैं। लेकिन मुझे कुरान में कहीं बताइए कि वहां पर आया हो या अली मदद, या रसूल अल्लाह मदद, या फला मदद। अब दूसरों की तो बात ही नहीं है। तो अब जवाब सुनिएगा, जवाब यह है कि मुझे पहले नमाज का यह तरीका कुरान से बताइए, हम आपको या अली मदद कुरान से बता दें। कुरान में नमाज का तरीका भी नहीं है, यह तरीका नमाज आपको रिवायतों से मिलेगा।
तो जिन रिवायतों से तरीके नवाज मिलता है उन्हीं रिवायतों से या अली मदद भी मिलता है। कुरान में नमाज का तरीका मौजूद नहीं है, ये फरमाया गया कि नमाज पढ़ो, कैसे पढ़े ये नहीं बताया, रिवायत बताएगी। ये है नमाज, ये है कुरान के अंदर कि ज़कात निकालो, क्या निसाब है, किन किन के ऊपर ज़कात वाजिब है, ये नहीं बताया कुरान ने, ये रिवायतें बताएगी। इसी तरीके से ज़कात हो, रोजा हो, रोजा कौन कौन से मुफ्तरात रोजा है, कहीं पर जिक्र नहीं है कुरान करीम में, लेकिन रिवायतों को देखा जाता है। तो जब हर मसले के अंदर कुरान के साथ सुन्नत मौजूद है तो फिर इस मसले के अंदर भी पूछा जाएगा, जब कुरान में है कि वसीला तलाश करो तो रिवायतें बताएगी वो वसीले कौन से हैं। और मैं आपके सामने एक मजबूत दलील पेश करने की कोशिश कर रहा हूं कि वसीलों में सबसे ज्यादा मजबूत वसीला कौन सा है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान करीम के अंदर मौजूद है और उनसे तरके औला सरजद हो गया, कुरान में वाकया है। जैसे ही तरके औला सरजद हुआ, दो दुआएं हैं जो हजरत आदम ने मांगी। एक दुआ उस वक्त मांगी कि जैसे ही तरके औला हुआ, दुआ के लिए अल्फाज जबान पर जारी हो गए। वो कौन से अल्फाज हैं, वो कुरान में मौजूद भी है, दोनों दुआएं मौजूद। वो दुआ यह है, रब्बना ज़लमना अनफुसना وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ। परवरदिगार, मैंने अपने नफ्स पर जुल्म किया और अगर तू मेरी मगफरत ना फरमाए और तू मुझ पर रहम ना करे तो मेरा शुमार खासिरीन में हो जाएगा। जब परवरदिगार को यह कहकर पुकारा, रब्बना, परवरदिगार मैंने अपने नफ्स पर जुल्म किया है, कुरान खुद ये कह रहा है, नहीं फरमाया खुदा ने कि फताबा अलैहि, तौबा कबूल हो गई, नहीं फरमाया खुदा ने कि तुमने तौबा मांगी हमने कबूल कर ली, नहीं फरमाया। फिर आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से निकले, जमीन पर आए, जब जमीन पर तशरीफ लाए तो रोया करते थे, गिरिया किया करते थे, इतना गिरिया किया कि चेहरे की चमड़ी खत्म हो गई, रोने की वजह से, आंसू की वजह से एक लकीर बन गई थी, लेकिन तौबा कबूल नहीं हुई। यहां तक कि अब दूसरे अंदाज में तौबा की, और ये आयत भी कुरान करीम के अंदर मौजूद है, सूरह बकरा की ज़ाहिर आयत नंबर 36। इरशाद होता है कि अब जब तौबा करते करते थक गए आदम अलैहिस्सलाम और वहां से जवाब नहीं आया कि हमने तुम्हारी तौबा कबूल कर ली, तब हुआ क्या, खुदा ही ने एक वसीला भेजा। अरे खुदा तो वसीला भेजता है, यहां वाले वसीले से खुदा तक नहीं पहुंचते। खुदा ने जिब्रील को भेजा, कहे जिब्रील जाकर बता देना आदम अलैहिस्सलाम को कि अगर इस तरीके से तौबा करेंगे तो फिर तौबा कबूल हो जाएगी। वो कौन सा तरीका है, फतलक्का आदमु मिन रब्बिही कलिमातिन फताबा अलैह। कुरान कह रहा है कि आदम अलैहिस्सलाम को उनके रब की तरफ से कुछ कलिमात मिले और जैसे ही उन कलिमात के जरिए तौबा की, फताबा अलैह, तौबा कबूल हो गई। अब कुरान ने ये तो कह दिया कि कलमात है, वो कलमात कौन से हैं, रिवायत से पूछना पड़ेगा कि वो कलमात कौन से हैं, और मुत्तफिकुन अलैह रिवायत है। मैं किताबे काफी का जुमला आपकी खिदमत पेश कर रहा हूँ। जनाब इब्ने अब्बास आए पैगंबर की खिदमत में, सवाल किया, या रसूलल्लाह बताइए आदम अलैहिस्सलाम की तौबा किन कलमात के जरिए कबूल हुई। फरमाया ये उन्होंने कहा था, बिहक मुहम्मद व अली व फातिमा वल हसन वल हुसैन, जैसे ही आदम ने पंजतन पाक के वास्ते से तौबा की, तौबा कबूल हो गई। तो हम ये नहीं कहते कि रब्बना कहना गलत है, हजरत आदम ने रब्बना कहकर दुआ की थी, रब्बा कहना सही है, लेकिन अगर जल्दी तौबा कबूल करवाना चाहते हो तो वसीला तलाश, वसीले के जरिए जल्दी तौबा कबूल होती है, वसीले के जरिए जल्दी दुआ कबूल होती है, वसीले के जरिए जल्दी हाजत कबूल होती है, इसलिए वसीले का हुक्म दिया गया। और मेरे अमीर कायनात ने बाकायदा ये इशारा फरमाया है, नहनुल कलिमात अल्लती तलक्काहा आदम मिन रब्बिही फताबा अलैह। अरे हम हैं वो कलिमात जिनके जरिए हजरत आदम ने तौबा की तो उनकी तौबा कबूल, ठीक है। तो अब यहां तक हम बात लेकर आ गए कि कुरान ने भी जब यह हुक्म दिया है तो हम कुरान की बात मानते हैं, लेकिन कुरान की सिर्फ एक आयत नहीं है, कुरान की बाकी आयतों को देखेंगे तो फिर समझ में आएगा कि दुआ मांगना और पुकारना परवरदिगार को भी सही है
और अगर खुदा के नेक बंदों को भी पुकारा जा रहा है तो उसमें कोई मजायका नहीं। अच्छा, सामने से बात करने वालों ने कहा कि अगर आप ये पुकारते भी हैं तो ये कहकर पुकारे कि ए अल्लाह, मैं मोहम्मद मुस्तफा, अली मुस्तफा, फातिमा जहरा, इमाम हसन, इमाम हुसैन के वसीले से तुझसे दुआ करता हूं। लेकिन डायरेक्ट या अली मदद कहना ये सही नहीं, डायरेक्ट या मोहम्मद कहना ये सही नहीं है, डायरेक्ट या जहरा कहना ये सही नहीं है। अच्छा, इसके ऊपर उन्होंने बड़े दलीलें भी देना शुरू की, कहा कि बुलाओ ए अली को, तुम्हारी मदद करते नहीं करता। अच्छा, इसका जवाब बड़ा खूबसूरत दिया हमारे आलिमदीन ने, शेख मोहसिन कराती, ईरान के बड़े खतीब हैं, गए थे हज करने के लिए। जब वो जन्नतुल बकी में जाकर दुआ पढ़ रहे थे, ज़ियारतें पढ़ रहे थे, तो वहां पर एक शख्स आया, समझ गए कौन आए, तो वो आए और उन्होंने उनकी असा पर लाठ मारी और उनकी लाठी गिर गई। कहा कि बुलाओ अली को, या अली मदद कहो और कहो ये उसको उठा कर दे। उन्होंने सामने से उसकी लाठी को लात मारी और कहा या अल्लाह मदद को, कहो अल्लाह को आकर उठा कर दे। तो ये थोड़ी मतलब है कि तुमने या अली मदद कहा या अल्लाह मदद कहा, नाउज़ु बिल्लाह, वो तुम्हारे नौकर और खादिम हैं, जो कहोगे वो तुम्हारी बात पर अमल करेंगे। नौकर हम हैं, वो आका हैं, जब वो मसलियत में देखेंगे तो कबूल करेंगे। तो दुआ के मौजू पर ये कोई ना कहे कि देखो फला के नाम से वो मांगते रहे उनकी दुआ कबूल नहीं हुई, वो मांगते रहे उनकी दुआ कबूल नहीं हुई। अरे खुदा को भी बहुत सोने पुकारा है, बल्कि अंबिया ने खुदा को पुकारा तो फौरन से उनकी भी दुआ कबूल नहीं हुई, मसलहत थी बाद में जाकर कबूल हुई, रद्द नहीं हुई किसी की दुआ, लेकिन कुछ वक्त के बाद कबूल हुई। अल्लामा अमीनी का बड़ा खूबसूरत वाक्य है जिनके बारे में तफसील बयान कर चुका। अल्लामा अमीनी गए मौला मुत्तकियान के रोजे पर और जाकर क्या दरखास्त की, कहने लगे कि ऐ अली, मैं अलगदील लिख रहा हूँ, किताब लिख रहा हूँ आपके मौजू पर, मुझे एक किताब चाहिए जो मिल नहीं रही, आप किसी तरीके से वो किताब मुझे दिला दीजिए। कई मरतबा जाते थे, जाकर दुआ करते, क्या खूबसूरत दुआ है, देखे तो सही, किताब लिखने के लिए। और फरमाया करते थे, ऐ अली, मैं अपने लिए नहीं मांग रहा, मैं आपका पैगाम पहुंचाने के लिए मांग रहा हूँ। लेकिन ये हाजत पूरी नहीं हुई, और इत्तेफाक की बात थी कि शबे जुमा ही थी, पहुंचे ये हरम अमीर मोमिनीन में, दुआ मांग रहे थे, हाजत मांग रहे थे, यहां तक एक और शख्स आया जो बयाबा नशीन था, सहरा नशीन महसूस होता था अपने लिबास से, और वो अपने बच्चे के साथ आया था जो मालूल था, माजूर था, कहा ए अली, ए हैदर कर रहा है, मेरे बच्चे को ठीक कर दे, और अगर ठीक नहीं किया मैं तुझे नहीं मानूंगा, मैं तुझे तस्लीम नहीं करूंगा, मैं तुझे इमाम नहीं मानूंगा। तो अलावा मैंने कहते हैं कितना बदतमीज आदमी है, मौला अली की बारगाह में आया ना सलाम, ना जियारत, ना अदब, ना तमीज, डायरेक्ट अपनी हाजत। कहा कि मुझे इसकी बात समझ में नहीं आई, लेकिन जब मैं अगली शबे जुमा पहुंचा तो मैं भी मौजूद था, वो शख्स भी आया और आकर शुक्रिया अदा करने लगा, ए अली, आपके सदके में परवरदिगार ने मेरे बच्चे को सही कर दिया। अल्लामा अमीनी की आंखों में आंसू आ गए, रोने लगे, कह लगे ए मौला, मैं क्या इससे भी ज्यादा हकीर फकीर हूं, मैं क्या इससे भी बड़ा गुनहगार हूं, ये आया था इतने बेअदबी अंदाज में इसे मांगा और आपने अता कर दिया, इसका मतलब इसकी तो बेअदबी आपको कबूल हो गई, मैं इतने अदब के साथ भी मांगता हूँ तो शायद मेरे अंदर खुलूस मौजूद नहीं है, मेरी नीयत पाक नहीं है, इसलिए शायद आप मुझे अता नहीं कर रहे। बहुत रोने लगे अल्लामा अमीनी कि मैं कितना पीछे हूं अभी, और उस रात इस मसले की वजह से इतना परेशान थे कि खाना भी नहीं खाया, सो गए। जब सोए तो ख्वाब में अमीर मोमिनी तशरीफ लाए, कहने लगे ए अल्लामा अमीनी, परेशान ना हो, उसको जो हमने दिया था तो इसी वजह से दिया था कि अगर ना देते तो हमारा दर छोड़कर चला जाता, और तुझे जो नहीं दिया है वो इस वजह से नहीं दिया है क्योंकि हमें मालूम है कि अगर नहीं भी देंगे तो तू किसी और के दर पर जाने वाला नहीं है। और फिर आगे फरमाया, ए अल्लामा अमीनी, हमें पसंद है कि तुम हमें इसी तरह से पुकारो, तुम्हारी आवाज को हम सुनना चाहते हैं, तुम्हारे आने को हम देखना चाहते हैं, इसलिए हमें अच्छा लगता है कि तुम हमें पुकारा करो। और ये भी रिवायत के अंदर आया है, एक बाकायदा रिवायत बनी इसराइल के शख्स की कि बार बार पुकारा करता था खुदा को, खुदा की तरफ से इजाबत नहीं हुई, तो फिर नबी खुदा को फरमाया गया इसका आना हमें पसंद है, इसलिए हम इसकी जाहिरी तौर पर दुआ कबूल नहीं करते, ये परेशान ना हो, ये हमें पुकारता रहे, हम इसके दर्जात को बढ़ाते रहे।
याली। तो कोई ये दलील देने की कोशिश ना करे कि तुमने उनको पुकारा तुम्हारी हाजत पूरी नहीं हुई। अल्लाह को पुकारते हो हाजत पूरी हो जाती है। अल्लाह को बहुत से लोग हैं बहुत पुकार रहे हैं लेकिन हाजत पूरी नहीं हुई। और फिर हम एक और नुक्ते की तरफ ले जाना चाह रहे हैं कि देखिए बात क्या है। इबादत के अंदर इबादत वो इबादत है कि जो खुदा के हुक्म के मुताबिक। अगर खुदा ने हुक्म दिया है कि मोहम्मद मुस्तफा का जिक्र करो तो जिक्र उसके अंदर जरूरी है। अगर हुक्म दिया है कि आले मोहम्मद का जिक्र करो तो जिक्र जरूरी है। इसी तरीके से अगर दुआ के अंदर यह कहा है कि वब्तगू इलैहिल वसीला तो फिर वसीले के जरिए खुदा से दुआ करो। यह है हकीकी मानों में दुआ। यह है हकीकी मानों में खुदा की इताअत। रिवायत का जुमला यह है और बरादर अहले सुन्नत की बड़ी मोतबर किताब के अंदर यह रिवायत मौजूद है अल मुंतजम उसकी जिल्द नंबर 17 पर यह वाकया मौजूद है। हजरत मूसा और हजरत और शैतान आपस में टकराए और मुलाकात हुई। कहां पर? कोई तौर पर। हजरत मूसा गुजर रही थी, शैतान सामने से दिखाई दिया। शैतान ने कहा कि ए मूसा तुम अल्लाह अल्लाह तो बहुत करते हो। कौन कह रहा है? शैतान। शैतान हजरत मूसा से कह रहा है तुम अल्लाह अल्लाह तो बहुत करते हो लेकिन तुम अल्लाह को हकीकत में नहीं मानते। मैं अल्लाह को मानता हूं। बाकायदा रिवायत देखकर पेश कर रहा हूं और अरबी जुमला भी आपके खिलाफ पेश कर देता हूं। जो सर्च करना चाहे उसको सर्च कर सकते हैं। शैतान ने कहा इद्दाईत तौहीद व अना मुवहिद तुमने तौहीद का दावा किया है लेकिन मैं हकीकत में तौहीद परस्त हूं। मूसा अलैहि सलाम ने कहा यह कैसे हो सकता है? तुम्हारे पास कौन सी तौहीद है जो मेरे पास मौजूद नहीं? अब सुनिएगा और जवाब पाइएगा। शैतान ने कहा देखो बात यह है मैं इतना बड़ा मुवहिद और माफ कीजिए इतना बड़ा तौहीद परस्त हूं कि मैंने सिर्फ अल्लाह को सजदा किया। मैंने सिर्फ अल्लाह की इबादत की। मैंने सिर्फ अल्लाह की बंदगी की और इतनी बंदगी की इतनी बंदगी की खुदा की तरफ से आवाज आई ए शैतान और ए मलाइका आदम को सजदा करो। मैंने कहा परवरदिगार मैं तेरा बनता हूं मैं आदम को सजदा नहीं कर सकता। मैं सिर्फ तुझे ही सजदा करूंगा। मैं सिर्फ तेरी ही इबादत करूंगा। तो मैं इतना बड़ा तौहीद परस्त हूं कि मैं सिर्फ अल्लाह को सजदा करता हूं। और आपकी तौहीद क्या है? क्या आपकी तौहीद यह है कि जब आप कोई तूर पर गए कहा कि परवरदिगार अपना जलवा दिखा तो खुदा की तरफ से आवाज आई ए मूसा कोई तूर को देखो और आप कोई तूर को देखने बैठ गए। आपको तो चाहिए था कि परवरदिगार को कहे परवरदिगार मैं तुझसे तेरा जलवा मांग रहा हूं मैं कोई तूर को नहीं मांग रहा। आपने कोई तूर को क्यों देखा? जैसे ही आपने देखा आपकी तौहीद चले गई और मैं आपसे बड़ा तौहीद परस्त हूं। खुदा ने कहा भी तो मैंने कहा नहीं सिर्फ तुझे सजदा। अब समझ में आया तौहीद दो तरह की होती है। एक शैतान की तौहीद भी है एक हजरत मूसा अलैहि सलाम की तौहीद भी है। शैतान की तौहीद यह है कि सिर्फ अल्लाह सिर्फ या अल्लाह। अगर अल्लाह कहे भी कि हाँ दूसरों को पुकारो अल्लाह कहे भी दूसरों को सजदा करो कहेगा नहीं सिर्फ अल्लाह। ये शैतान की तौहीद है। और मूसा अलैहिस्सलाम की तौहीद ये है कि अगर हुक्म खुदा आ गया क्या मूसा कोई तूर को देखो तो मूसा हुक्म के पाबंद है। मूसा की तौहीद ये है कि ऐसे खुदा को मानते हैं कि जो खुदा का हुक्म होगा वैसे अमल करेंगे। हमारी तौहीद मूसा अलैहिस्सलाम वाली है। हम कहते हैं खुदा अगर तेरा हुक्म ही है वब्तगू इलैहिल वसीला हम कहते हैं या अल्लाह बिल्कुल सही है लेकिन अगर तूने कहा है कि वसीला तलाश करो तो हम वसीला तलाश करके तुझ तक ये दो तरह की तौहीद जो आपको आज भी नजर आ जाएगी। तो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पर पूरा हमारा अकीदा है लेकिन इबादत वो हो जो हुक्म इलाही के मुताबिक हो। मदद वैसे मांगे जो हुक्म इलाही के मुताबिक। और फिर बेशुमार मिसालें कुरान करीम के अंदर मौजूद है। कभी कभार कहने वाले ने यह भी कहा कि कोई भी गायबाना ताकत किसी के पास नहीं सिवाय खुदा की। देखिए हमारा तौहीद का अकीदा भी मजबूत होना चाहिए।
मैं अपने बच्चों के लिए आज बात क्लियर कर दूं कि हमारे जितने भी उसूल दीन हैं उसकी बुनियाद तौहीद है, और सिर्फ अगर आप उसूल दीन में तौहीद को रखेंगे तो सारे उसूल खुद ब खुद आ जाएंगे। क्यों? हमने जब ये कह दिया कि हम खुदा को मानते हैं तो सिर्फ खुदा को नहीं मानते, खुदा की भी मानते हैं, हम उसी को नबी मानते हैं जो खुदा का भेजा हुआ, और उसी को इमाम मानते हैं जो खुदा का भेजा हुआ। तो हमारी तौहीद ज्यादा मजबूत है, हम इमाम भी उसको नहीं मानते जो खुद साख्ता हो, इमाम भी उसी को मानते हैं जो खुदा साख्ता हो। हमारा एक एक उसूल वो है जो खुदा की बुनियाद पर कायम है। इसलिए इस तरह से आप ना घबराइएगा कि हम जब कहते हैं या अली मदद या रसूल अल्लाह मदद कहना सही है तो फिर या अल्लाह मदद कहना सही नहीं है। नहीं, या अल्लाह मदद अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक है, बुनियाद है अकीदे की बिल्कुल सही है, लेकिन खुद खुदा को पसंद है कि मेरे नेक बंदों को याद रखो। इसलिए उन नेक बंदों के जरिए जब खुदा को पुकारते हैं तो खुदा जल्दी हाजत कबूल कर, इसलिए हम खुदा को पुकार रहे हैं। तो कहने वाले ने एक एतराज किया कि जो भी गायबाना ताकत है वो सिर्फ अल्लाह के पास है, और किसी को मदद के लिए नहीं बुलाया सकता। कुरान में मिसालें मौजूद हैं कि गायबाना ताकत बंदों के पास भी थी और उन बंदों को नबी खुदा ने पुकारा। जिस तरह से पैगंबर के जमाने में एक गायबाना ताकत रखने वाला था, अलबत्ता उसको भी ताकत खुदा ही की तरफ से मिली थी, उसको जिस तरह से नबी ने पुकारा है इसी तरीके से बहुत से पहले के अंबिया थे जिन्होंने अपने जमाने के गायबाना ताकत रखने वाले को पुकारा है। कौन है? हजरत सुलेमान ने पुकारा। सूरह नमल के अंदर पूरा वाक्य मौजूद है, आयत नंबर जाहिरन 38 से लेकर 40 तक। सूरह नमल आयत नंबर 38 से 40 तक आयत आपकी खिदमत पेश कर रहा हूं। हजरत सुलेमान ने दरबार सजाया हुआ है, कहते हैं कि अय्युहल मला أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين؟ تم میں سے کون ایسا ہے جو تخت بلقیس کو لے کر آئے قبل اس کے کہ وہ خود مسلمان ہو کے میرے پاس پہنچ جائے؟ میں کہوں گا اے سلیمان لوگوں سے مدد کیوں مانگتے ہیں؟ کہ ایسا نہ ہو کہ آپ پر فتویٰ آ جائے کہ آپ بھی شرک کرنے والے ہو گئے۔ مدد مانگیے تو اللہ سے مدد مانگیے، تو شاید سلیمان کی طرف سے بھی جواب آئے گا میں اللہ سے ضرور مدد مانگتا ہوں، لیکن اللہ ہی نے فرمایا ہے میرے نیک بندوں سے مدد مانگو، اگر تم نے میرے نیک بندوں سے مدد مانگی ہے گویا مجھ سے مدد مانگی، کیونکہ ان کو طاقت دینے والی ذات بھی پروردگار کی ذات ہے۔ دیکھیں بتوں سے مانگنا صحیح نہیں ہے، بتوں سے نہیں مانگا حضرت سلیمان نے، یہ یاد رکھیے گا۔ ایک ایک چیز غور طلب ہے، بتوں سے نہیں مانگا، جنہیں خدا نے مددگار بنایا تھا، آئے ہائے انہی سے مدد طلب کی۔ اور جب مدد مانگی، قرآن کریم یہ کہتا ہے قال عفریت من الجن، جنوں کا جو سردار تھا وہ کھڑا ہو گیا، کہنے لگا کہ قبل اس کے کہ آپ اپنے مقام سے کھڑے ہوئے میں تخت بلقیس کو لا سکتا ہوں۔ حضرت سلیمان نے کہا بہت دیر ہے، کون اس سے جلدی لا سکتا ہے؟ پھر قرآن کریم نے کہا قال الذي عنده علم من الكتاب، پھر وہ کھڑا ہوا جس کے پاس کتاب کا کچھ علم موجود تھا، اس نے کہا انا آتیک قبل ان یرتد الیک طرفک، میں اس سے پہلے لے کر آؤں گا کہ آپ کی پلکیں جھپکیں، اور لے کر بھی آ گئے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس کے پاس کتاب کا کچھ علم موجود ہو اگر اس سے مانگا جائے تو وہ حاجت کو پوری کرتا ہے، جب کچھ علم والے سے مانگنے سے حاجت پوری ہو جاتی ہے تو جس کے پاس پوری کتاب کا علم موجود اس سے مانگنے میں کیا قباحت ہے؟ نبی خدا نے مانگا ہے۔ اور ایک عجیب سوال جو دسویں سرکار حضرت امام علی نقی علیہ السلام کی خدمت میں آیا، بہت ٹیکنیکل سوال ہے، بہت توجہ کے طالب ہوں میں۔ امام کی خدمت میں کس سے سوال کیا جو اپنے زمانے کا بہت بڑا عالم دین تھا؟ یحییٰ ابن اقسم اس کا نام ہے، قاضی القضاۃ۔ کہنے لگا کہ مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، حضرت سلیمان نے اپنے درباریوں سے کیوں مانگا؟ کیا حضرت سلیمان کے پاس خود یہ طاقت نہیں تھی کہ وہ تخت بلقیس کو لے کر آ جائے؟ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ خود کے پاس طاقت نہیں تھی، اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کی امت میں کوئی ایسا ہے جو ان سے بھی زیادہ طاقتور ہے۔
और अगर कोई उनसे ज्यादा बड़ा आलिम है तो फिर नबी तो उसको होना चाहिए, ना ये कि नबी को सुलेमान होना चाहिए, ठीक है। और अगर आप ये कहें कि उनके पास ताकत थी, वो ला सकते थे, तो फिर जब ला सकते थे तो दूसरों से मांगने की जरूरत क्या थी, ठीक है। अगर आप ये कहें कि नहीं ला सकते थे तो दूसरा कोई नबी होना चाहिए, अगर कहें कि ला सकते थे तो फिर मांगने की जरूरत नहीं है। ये सवाल आया हमारे दसवें इमाम की खिदमत में, आए हाय हमारा हर जमाने का अली गोया बाबे मदीनतुल इल्म होता था। फरमाने लगे, जवाब दिया, और भी सवाल थे उसके पहले सवाल के, जो ये सवाल था उसका जवाब दिया, कहा हजरत सुलेमान के पास वो इल्म मौजूद था कि खुद तख्ते बिलकीस को ला सकते थे मगर खुद नहीं लेकर आए, क्यों? इसलिए क्योंकि पहचान करवाना चाहते थे अपने दरबारियों के दरमियान कि मेरे बाद सबसे ज्यादा बड़ा आलिम तुम में से कौन है, ताकि मेरी उम्मत जान ले अगर मैं चला जाऊं तो मेरे बाद सबसे बड़ा आलिम कौन होगा। अपने वसी का कोई ऐलान करना चाहते थे कि वसी ये सुलेमान आसिफ बिन बरखिया है, इसलिए खुद नहीं लेकर आए, दरबारियों से कहा तुम में से कौन है जो मेरा ये काम कर दे। अब समझ में आया खंदक के मैदान में क्यों पैगंबर फरमाया करते थे कौन है जो इसके मुकाबले पर जाएगा। क्या खुद नहीं जा सकते थे आमर बिन अब्दुवत के मुकाबले में? खुद भी जा सकते थे लेकिन अपनी उम्मत को बताना था मेरे पास जो सबसे ज्यादा शुजा है वो कोई और नहीं, वो अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। इसलिए हर जंग में अली को भेजा, हर जंग में अली को भेजा। मैं कहूंगा या नबी अल्लाह आप खुद ज्यादा ताकतवर हैं, आप खुद ज्यादा शुजा, आप चले जाइए। कहा नहीं, मैं ये काम नहीं करूंगा इसलिए ताकि मेरे असहाब जान लें मेरे बाद जो सबसे ज्यादा शुजा है वो अली इब्न अबी तालिब के साथ। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने भी अपने दरबारियों से मांगा और आसिफ बिन बरखिया वो चीज लेकर आ गए। इसी तरीके से आपको बेशुमार मिसाल मिल जाएगी आगे अंबिया कराम की। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की जो औलाद थी उन्होंने बाकायदे ये कहा, जो हम पर ये कहते हैं ना कि या अली मदद कुरान से दिखाओ, या रसूलल्लाह मदद कुरान में दिखाओ, तो कुरान के अंदर हर लफ्ज तो नहीं मिलेगा, आपको सुन्नत भी देखनी पड़ेगी, रिवायत भी देखनी पड़ेगी, लेकिन कुरान के अंदर उसूल जरूर मिल जाएगा। तो कुरान के अंदर ये उसूल मौजूद है कि जिस तरह से अल्लाह को पुकारना सही है, बाज हस्तियां ऐसी हैं जिनको पुकारना भी सही है, और उन्हीं में से कौन सी हस्ती है जो अपने जमाने की हुज्जत थी, अपने जमाने के नबी थे। तो बिरादरान यूसुफ ने अपने बाबा को पुकारा जो कुरान की आयत बन गई, या अबाना इस्तगफिर लना ज़ुनूबना, ए हमारे बाबा जान आप हमारे लिए इस्तगफार कर दीजिए। कहूंगा बरादरान यूसुफ आप खुद खुदा को पुकारिए, अपने बाबा को क्यों पुकारते हैं? कहेंगे मैं दलील देना चाह रहा हूं कि जिस तरह से खुदा को पुकारना सही है इसी तरीके से बंदगाने खुदा जो खुदा के मुकर्रब उनको पुकारना भी सही है, और बल्कि उनको पुकार कर अगर खुदा तक पहुंचा जाए तो जल्दी तौबा कबूल होती है। इसीलिए कुरान करीम के अंदर भी आयत है, वलौ अन्नहुम इज़्ज़लमु अनफुसहुम जाऊका अगर किसी ने अपने नफ्स पर जुल्म कर लिया है क्या करें। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने तो जुल्म किया था अपने नफ्स पर, तो खुद डायरेक्ट पहले खुदा को पुकारा था, तो खुदा ने फौरन से सनद तौबा नहीं दी थी। लेकिन तुम्हें क्या करना है, उम्मत रसूल को बताया अगर तुमने अपने नफ्स पर जुल्म कर लिया है जाऊ का तुम रसूल अल्लाह के पास जाओ, जाऊ का तुम खुद भी अल्लाह से इस्तगफार करो और रसूल भी तुम्हारे लिए इस्तगफार करेंगे, तो तुम परवरदिगार को बहुत ज्यादा तौबा पाने वाला और रहमान और रहीम पाओगे। ये भी अजीब लफ्ज है जो अभी इत्तेफाक से हमारी जबान पर जारी हो गया, तवाब। तवाब तवाब किसको कहा जाता है जो बहुत ज्यादा तौबा करने वाला हो? क्या खुदा बहुत ज्यादा तौबा करता है? तो लेकिन खुदा का नाम है तवाब, और जो हम तौबा करते हैं हमारा नाम रिवायत के अंदर आया है ताइब। ताइब कहा जाता है तौबा करने वाले को।
तवाब कहा जाता है बहुत ज्यादा तौबा करने वाले। आखिर माजरा क्या है? परवरदिगार ये तो बड़ी गुस्साखी है, तूने अपना नाम तवाब रखा, हमारा नाम ताइब रखा, आखिर माजरा क्या है? उलमाए लुगत ने इस मसले को हल किया। तौबा का लुगवी माना होता है लौटना, बाजगश करना, वापस पलटना, इसको कहा जाता है तौबा, रुजू करना। सही है, अगर हम तौबा करते हैं तो हम रुजू करते हैं खुदा की तरफ, हम लौटते हैं खुदा की तरफ, इसलिए हम कहलाते हैं ताइब। लेकिन उलमा ने बयान किया खुदा है तवाब, तुम तौबा बाद में करते हो खुदा की तरफ, खुदा पहले तुम्हारी तरफ लौट जाता है। खुदा तुम्हारी तरफ पहले लौटता है, तुम्हें तौफीक तौबा देता है। जब तुम तौबा कर लेते हो फिर खुदा तुम्हारी तरफ लौटता है और तुम्हारी तौबा को कबूल करता है। तुम एक मर्तबा खुदा की तरफ रुजू करते हो, खुदा दो मर्तबा तुम्हारी तरफ रुजू करता है। इसलिए तुम ताइब कहलाते हो, अल्लाह तवाब कहलाते हो। परवरदिगार को वो बहुत ज्यादा तौबा करवाने वाला पाएंगे। तो नबी अकरम की तरफ लौटने का हुक्म दिया गया और बाकायदा नबी अकरम के नारे ऐसे हैं कि जो सहाबाए कराम ने लगाए हैं अपने जमाने में। तारीख तबरी की रिवायत आपकी खिदमत पेश करूं, जब जंग बदर का वाकया पेश आ गया, जंग बदर के अंदर मुसलमानों की तादाद कम थी, काफिरों की तादाद बहुत ज्यादा थी, लेकिन फिर भी मुसलमान जीत गए। इस जंग के बाद कबीले बनी रबिया की जंग हुई। उस जंग के अंदर उनका नारा यह नहीं था या अल्लाह या अल्लाह, बल्कि तारीख तबरी का जुमला यह है कि जब वो जंग पर गए तो उनका नारा यह था या मोहम्मद या मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला या मोहम्मद कहकर उन्होंने जंग की है। तो या मोहम्मद कहना अगर बिदत होता, अगर हराम होता, तो सहाबाए किराम तो कभी ये काम अंजाम न देते। इसका मतलब ये हुआ कि रिवायात भी तायद कर रही कि या मोहम्मद कहना सही है और हमारे मासूमिन की रिवायत भी तायद कर रही है। छठे सरकार का जुमला यह है, शुआर होना या मोहम्मद या मोहम्मद। अगर हमारे नारे को सुनना चाहते हो, हमारे शुआर को जानना चाहते हो, तो हमारा शुआर भी या मोहम्मद या मोहम्मद। और पांचवें सरकार के बारे में मिलता है कि जब वो बीमार हो गए थे, मरीज हो गए थे, तो अपने मरीजी के आलम में कहा करते थे या फातिमा बिंत मोहम्मद, या फातिमा, या फातिमा, या फातिमा कहकर पुकारा करते थे। तो इस तरह से पुकारने में कोई खबात नहीं है, कुरान करीम के अंदर दलील मौजूद है, या अबाना की दलील हमारे पास मौजूद है। रिवायात देखी जाए तो रिवायात भरी हुई है और मुसलसल रिवायात, इसलिए अगर कोई नया अकीदा पेश कर रहा है तो वह अकीदा वो है कि जो सुन्नत रसूल के भी खिलाफ है, सुन्नत मासूमीन के भी खिलाफ है। और एक बड़ी और खूबसूरत रिवायत है जो आपकी खिदमत में जरूर दिया करता हूं, छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फरमाते हैं कि इन शैतान इजा समिअ मुनादी युनादी या मोहम्मद या अली ज़ाबा कमा यज़ूबुर रसास। फरमाया कि जब शैतान किसी को या मोहम्मद या अली कहता हुआ सुनता है तो जल जल कर इतना पिघल जाता है जैसे सीसा पिघल जाता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद अजल फरजहुम। इसका मतलब ये हुआ कि या अली और या मोहम्मद से जो जलने वाला होगा वो बंदे रहमान नहीं हो सकता, अलबत्ता शैतान हो सकता है। या मोहम्मद या अली ये बहुत बड़े नाम है, बहुत मुबारक नाम है, बड़े बड़े अंबिया ने पुकारा है, इनके वसीलों से दुआएं कबूल होती हैं। हमें भी मामूली नहीं समझना चाहिए, कभी कभार हम बहुत आसानी से नामों को ले लेते हैं। बहुत मुकद्दस नाम है। आयतुल्लाह जाफर मुश्तैदी जो ईरान के एक बहुत बड़े आरिफ, बहुत बड़े आलिम थे जिनका इंतकाल हो गया, खुदा गरीक रहमत करें,
एक मरतबा वो जर्मनी पहुंचे और जर्मनी में उनके एक दोस्त मौजूद थे, उनके क्लास फेलो थे, उनको कॉल की क्या कि अगर तुम चाहते हो तो मुझे फला जगह पर मिलने के लिए आ जाओ। वो क्लास फेलो भी उनसे बड़ी अकीदत रखते थे, जब जब आया करते थे जर्मनी तो उनसे मुलाकात किया करते थे, तो बाकायदा उन्होंने बुलाया और फौरन से मिलने के लिए पहुंचे। रात की तारीकी थी, सन्नाटा था और सर्दियों का मौसम था। कहते जैसे ही मेरे दोस्त ने कॉल किया आयतुल्लाह जाफर मुशर्रफी ने, मैं फौरन पहुंचा उनसे मिलने के लिए जिस जगह में बताया गया था। जब वहां पहुंचा तो पता चला कि एक पहाड़ी मौजूद है और उसके ऊपर आयतुल्लाह जाफर मुशर्रफी है। मैंने आसपास जगह देखी कि किस सीढ़ी से मैं ऊपर जाऊं, सीढ़ी मुझे नजर नहीं आई। जब कोई वसीला नहीं मिला तो आयतुल्लाह जाफर मुशर्रफी ने कहा एक या अली कहो और ऊपर आ जाओ। मैं या अली कहकर फिर कदम आगे बढ़ाने लगा, आसानी से कब्जा करने लगा दीवार के ऊपर, पहाड़ के ऊपर और चढ़ने लगा। चढ़ गया जब मैं ऊपर तो मैंने देखा कि ऊपर एक खेमा लगा हुआ है। उस खेमे के अंदर बार बार आयतुल्लाह जाफर मुश्तदी जाते हैं, बार बार बाहर निकलते हैं। मैं भी उनके साथ अंदर गया तो क्या देखा कि एक खातून मौजूद है और उस खातून का एक बच्चा है और ऐसा लगता है कि जैसे बच्चे को अभी कोई शिफा मिली है और अभी उसकी तबीयत बहाल हुई है। जब आयतुल्लाह जाफर मुशर्रफी बाहर निकले तो मैंने उस औरत से सवाल किया कि क्या आप आयतुल्लाह जाफर मुशर्रफी को जानती हैं, आपकी मुलाकात हो रही है? क्या कि नहीं मैं नहीं जानती। क्या फिर आप कैसे पहचानी कि ये यहाँ पर मौजूद है? क्या पहले मैं ये समझी कि ये ईसा मसीह है और ये मेरी मदद को आया है। लेकिन जब मैंने इसको कहा कि तू ईसा मसीह है तो उसने कहा कि नहीं मैं ईसा मसीह नहीं हूं। जो तूने आखिरी नाम पुकारा था और जो इस जमाने का हुज्जत खुदा है, मैं उसके खादिमों का एक खादिम हूं। अच्छा आपने कौन कौन से नाम पुकारे थे? कहा असल में मैं ईसाई हूं। बात यह कि मेरा बच्चा मरीज हो गया था, मैं डॉक्टर के पास लेकर गई और मुख्तलिफ डॉक्टर्स को जब दिखाया मैंने तो लोगों ने बताया कि ये लाइलाज है, इसका इलाज नहीं हो सकता। अच्छा देखिए हमें भी जरूरी है कि अगर कोई खुदा न खास्ता तबीयत नासाज हो जाती है तो डॉक्टर से रुजू करें, ये ज़ाहिरी अज़बाब फराम करना ये भी जरूरी है और फिर परवरदिगार से भी दुआ मांगते रहें। हकीकत में शिफा देने वाली ज़ात परवरदिगार की ज़ात है। तो डॉक्टर के पास गई, डॉक्टर ने कहा कि ये ला इलाज, इसका इलाज नहीं हो सकता, ये मर जाएगा। मैं तो माँ थी, रोने लगी और औलाद भी नहीं थी, ये मेरा इकलौता बेटा था। मैं एक के बाद दूसरे डॉक्टर के पास ही हर एक का एक ही जुमला था, ये मर जाएगा, कुछ दिनों का मेहमान है। बस मैं घर पर आकर थक गई। मैंने हजरत ईसा को पुकारा, मैंने कहा या ईसा, कोई जवाब नहीं आया। मैंने फिर कहना शुरू किया या मरियम, कोई जवाब नहीं आया। मैंने कहना शुरू किया या अल्लाह, जो अपने जमाने में या गॉड या खुदा, कोई जवाब नहीं आया। लेकिन मैं थक गई, पुकारते पुकारते तो मुझे नींद आ गई। जैसे नींद आई, हजरत ईसा और हजरत मरियम मेरे ख्वाब में आए और उन्होंने कहा कि तू हमें पुकारती है, अब काम हमारे हाथों से निकल चुका है, जिनकी शरीयत है जमाने में तू उसको पुकार। कहा किसकी शरीयत है? कहा मेरे बाद एक बहुत बड़े नबी आए थे जिनका नाम है मोहम्मद, उनकी बेटी है फातिमा और उनके आखिरी बेटे हैं मेहदी। जमाना उस मेहदी का है, अगर तू मेहदी को पुकारेगी तो तेरी हाजत पूरी हो जाएगी। क्या बस मैं उस ख्वाब से बेदार हुई, मुझे तीन नाम ज़हन-नशीन हो गए, मोहम्मद, फातिमा, मेहदी। मैंने पुकारना शुरू किया या मोहम्मद, या फातिमा, या मेहदी। और जब मैं मेहदी पर पहुंची थी तो ज्यादा पुकारती थी क्योंकि कहा था ये इस जमाने का हुज्जत है, इसलिए मैं कहती थी या मेहदी या मेहदी या मेहदी। बस इनको मैंने पुकारना शुरू किया। मेरा बच्चा मेरे सामने मौजूद था, मैंने क्या देखा कि कुछ देर नहीं गुजरी कि एक शख्स हमारे हुजरे में आया। मैंने कहा कि आप कौन हैं? कहा मुझसे कलाम किए बगैर वो सीधा मेरे बच्चे के पास गया और मेरे बच्चे के पुश पर हाथ रखा और उन्हीं नामों को पुकारा जिन नामों को मैं पुकार रही थी।
लेकिन उन नामों के अंदर एक नाम का और इजाफा किया जो मुझे समझ में नहीं आया कि कौन सा नाम है। बाकी उसे वही तीन नाम पुकारे, या मोहम्मद, या फातिमा, या मेहदी। और ये कहने के बाद कहा कि उठ जा, जैसे कहा उठ जा मेरा बच्चा बैठ गया, बच्चे को शिफा मिल गई। मैंने कहा कि आप ईसा हैं? कहा कि नहीं, मैं ईसा नहीं हूं, जो तूने आखिरी नाम पुकारा था ना, मैं उसके नौकरों में से एक नौकर हूं, मैं तेरी मदद के लिए आया था, जा मुझे इजाजत दे। ये जब बाहर चले गए और बार बार उनको देखने के लिए आते थे कि सहतियाबी हो गई है, शिफायाबी हो गई है। अब जब आयतुल्लाह जाफर मुर्शिदी वापस लौटे तो इन्होंने सवाल किया, इन्होंने कहा वो चौथा नाम कौन सा था जो आपने पुकारा इन तीन नामों के साथ? कहा वो जो तीन नाम थे वो या मोहम्मद, या फातिमा, या मेहदी थे, जो चौथा नाम था जिसके बाद ये मर्ज दूर हो गया वो या अली का नाम था और मर्ज दूर हो गया। अल्लाहुम्मा सल्ला अला मोहम्मद। और आप यकीन मानिएगा, मुझे नहीं मालूम कि आपके साथ कितने तजर्बे हो चुके हैं, कितने वाकया पेश आ चुके हैं। और हमारी बदकिस्मती यह है कि हम पुकारते हैं, बहुत याद करते हैं, जब मसला खत्म हो जाते हैं तो हम भी भूल जाते हैं। इन वाकयात को डॉक्यूमेंटेशन के साथ लिखा जाए ताकि बाद में आने वाली नस्लें पढ़ें कि पाकिस्तान के फला मौलवी के साथ ये वाकया पेश आया, पाकिस्तान के फला शिया के साथ ये वाकया पेश आया, फला अजादार के साथ ये वाकया पेश आया। ये डॉक्यूमेंटेशन की सूरत में जहां ईरान में इराक में काम होता है, हमारे यहाँ पर भी काम होना बहुत जरूरी है। वाकया लिखी जाए और यकीन जानिएगा, अगर इनके वसीले से नहीं मिलने वाला होता तो अरबईन पर कभी हिंदू नहीं आते। अगर इनके वसीले से नहीं मिलने वाला होता तो कभी यहूदी और ईसाई नहीं आते। ये क्यों किसी और के दर पर नहीं जानते हैं? क्या इराक के अंदर मज़ारात कम है? क्या बगदाद में मज़ारात मौजूद नहीं है? क्या सामर्रा के अंदर, दीगर मकामात पर, हिल्ला के अंदर मज़ारात मौजूद नहीं है? बहुत सारे मज़ारात मौजूद हैं। और मैं किसी की तौहीन, किसी की बेहरमती नहीं कर रहा, सब अपने मकाम पर मोहतरम होंगे, लेकिन ये पाक हस्तियां, इतनी बड़ी हस्तियां हैं, अगर इनके वसीले से दुआ की जाए तो वो दुआ रद्द नहीं होती। कितने सारे वाकयात हैं जो मेरे जहन में घूम रहे हैं कि इमाम हुसैन ने फला हिंदू की मदद की, इमाम हुसैन ने फला ईसाई का मसला हल किया, लेकिन बस दामन वक्त में गुंजाइश नहीं है। याद रखिएगा, बहुत मुबारक, बहुत मोहतरम हस्तियां हैं, लेकिन इन हस्तियों की उम्मत ने कदर नहीं की। वो जो दुश्मनों का भी ख्याल रखते थे, दुश्मनों को भी भूखा नहीं देख सकते थे। अरे दुश्मन तो दुश्मन, अगर जानवर को भूखा देखते थे तो अपने हिस्से का खाना दे देते थे। इतनी पाक हस्तियां थी, लेकिन उम्मत ने इतना जुल्म ढाया है, इतना जुल्म ढाया है। बेटी मदीना में थी लेकिन परदेसी थी, और बाकी औलादे सैयदा तो वो हैं कि जो हकीकत में परदेसी हो गए। कोई करबला में जाकर दफन हुआ, कोई मशहद में जाकर दफन हुआ, कोई काजमैन में गया, कोई सामर्रा में गया। बस अजादारों, ये अय्याम वो हैं कि जो रोने के अय्याम हैं, अलविदाई अय्याम हैं, और इन्हीं अय्याम के अंदर असीरों का कारवान अब मदीना में दाखिल हो रहा। ये तो आपको मालूम है ना कि किस शान के साथ ये कारवान मदीना से निकला था। जब मदीना से निकला था तो एक तरफ इमाम हुसैन मौजूद थे, गाजी अब्बास मौजूद थे, हजरत अली अकबर मौजूद थे, हजरत कासिम मौजूद थे, और मोहम्मद मौजूद थे। कारवान बनी हाशिम बड़ी शान के साथ मदीना से निकला था। लेकिन इतना जरूर है, जब मदीना से निकल रहे थे ना तो इमाम हुसैन जानते थे ये मेरे आखिरी ज़ियारत है, इसलिए बार बार कब्र रसूल पर आते थे, कहते थे अस्सलामु अलैका या जद्दा, नाना बाप पर नवासे का आखिरी सलाम, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, ऐ रसूल खुदा आप पर नवासे का आखिरी सलाम, ये कहते जाते थे और रोते जाते थे। मैं कहूंगा मौला आप क्यों बार बार कब्र रसूल पर आते हैं? ताकि नाना को अंदाजा हो जाए नवासा बार बार मिलने के लिए नहीं आ सकेगा। आप नवासे को बड़ा चाहते थे, उम्मत ने नवासे को दूर कर दिया नाना से,
अब नवासा मिलने के लिए नहीं आ सकेगा, लेकिन शायद इमाम हुसैन ने यह तय किया है जब मैं मदीना से जाऊंगा तो मैं नाना की कब्र पर जाऊंगा, और जब ये लुट कर कारवां आएगा तो एक नवासी नाना की कब्र पर जाएगा, एक नवासी नाना की कब्र पर जाएगी। आजादारों, वो मंजर मदीने वालों ने देखा कि एक कारवान है जो मदीने का रुख कर रहा है, लेकिन कारवान का हाल बड़ा अजीब है, इस कारवान में कोई मर्द दिखाई नहीं देता, सारी की सारी औरतें, अरे ये कैसा कारवान है। जब मदीने वाले आगे बढ़े तो मालूम हुआ ये किसी और का नहीं, ये आले रसूल का। सवाल करने वाले ने सवाल किया, अरे हुसैन कहाँ चले गए, अरे अब्बास कहाँ चले गए, अली अकबर क्यों दिखाई नहीं देते, किस किस का हाल पूछे और सैयद सज्जाद किस किस का हाल बयान करे। यहाँ तक कि मोहम्मद हनफिया तशरीफ लाए, रोते रोते तशरीफ लाए, अपने बेटे को सीने से लगाया, बाप का पुरजा पेश किया, भाइयों का पुरजा पेश किया, सुने कि मेरे मौला सैयद सज्जाद ने कहा, फरमाने लगे ए चचा जरा आहिस्ता करे लगाई। सैयद सज्जाद के मदद गए कि सर दर्द कर रहा, सैयद सज्जाद के हाथों में भी हथकड़ियां थी, पैरों में बेड़ियां थी, कमर में लंगर था, सैयद सज्जाद के एक वजू दर्द कर रहा है। बस अजादारों, फिर मदीने वालों ने मंजर ये देखा कि बीबी उम्मे कुलसूम मदीना में दाखिल हुई, फरमाने लगी मदीना तो जद्दिना ला तकबलीना फबिल हसरात वल अहजान जिना, ए नाना के मदीना अब तू हमें कबूल न करना, उम्मत ने हमारे साथ वो ज्यादतियां की है, हमारे नाना की वो शाया निशान नहीं थी, नाना के नवासे का सर शहर बशहर फिराया गया, नाना की नवासियों को शहर बशहर फिराया गया, अब हम इसी मदीना में दाखिल हुए, हमें कबूल न करना। मजादारों, बीबियां मदीना में पहुंचने के बाद एक ही काम करती थी, मदीने की एक एक औरत को बताती थी हमारे साथ करबला में क्या हुआ, हमारे साथ कूफा में क्या हुआ, हमारे साथ शाम में क्या हुआ। हाँ आजादारों, यही फर्क है मदीना में और कूफा में। मदीना में अपनी पहचान करवाई जाती है, लेकिन जब शहजादी ज़ैनब कुबरा कूफा में पहुंची थी तो अपने आप को छुपाती थी, कोई पहचान न ले, ये वही कूफा है जहां बाबा कभी हुकूमत किया करते थे। अज़रुकुम अल्लाह, आप गिरिया कीजिए, खूब आंसू बहाइए, बस ये रिवायत सुन लीजिए और फिर मैं इत्तेफाक से दुआ गाऊंगा। बीबी ने अपने आप को इतना छुपाया कि कहीं पर कोई मुझे पहचानने वाला ना मिल जाए। कूफा में बीबी तब से तफसीर दिया करती थी, ये पास औरतें वो थी जो बीबी को जानती थी, लेकिन जिस हाल में बीबी अब कूफे में आई कोई पहचान ना सका। लेकिन जब ऊपर से कूफे वालों ने खजूर फेंकना शुरू की, बच्चियों ने फरमाया हम आले रसूल, हम पर सदका हराम है, बीबी उम्मे हबीबा मौजूद थी, कहा मैं तो एक ही खानदान को जानती हूँ जिस पर सदका हराम है, फौरन से नीचे तशरीफ लाए, क्या जरा अपना तारुफ तो करवाओ। शहजादी ज़ैनब कुबरा आगे बढ़ी, क्या उम्मे हबीबा, हाँ मैं तुझे अपना तारुफ करवाती हूँ, मेरा नाम ज़ैनब है। जरा मैं उम्मे हबीबा पहचान न सकी, कहने लगी कौन ज़ैनब, फरमाया वही ज़ैनब जो कभी शहजादी थी। कहा कौन सी ज़ैनब जो कभी शहजादी थी, कहा ज़ैनब बिनते अली हूँ, कहा ज़ैनब बिनते अली है वही ज़ैनब की जो फातिमा ज़हरा की बेटी है, कहा मैं वही ज़ैनब हूँ जो फातिमा और अली की बेटी हूँ, कहा अगर आप वही ज़ैनब है तो मेरी एक निशानी है उस ज़ैनब को पहचानने के लिए, उस ज़ैनब को जब भी देखा हो हमेशा उसके भाई हुसैन के साथ देखा, अगर आप वही ज़ैनब हो तो बताइए आपका हुसैन कहाँ। बीवी के कलेजे में खंजर चल गए, कहा अगर तू इत्मीनान करना चाहती है कि मैं वही ज़ैनब हूँ, देख मेरे हुसैन का सर मेरे साथ साथ कूफे में, मैं आज भी हुसैन।
पालने वाले नासु गुरुमाले हजरत सैयद कायनात में जगह अता फरमा। पालने वाले मोहम्मद वाले मोहम्मद की सच्ची मारिफत हम सबको नसीब फरमा। पालने वाले मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ियारत से हम सबको मुशर्रफ फरमा। बिलखुसूस जन्नतुल बकी के मिसमार मज़ारात की तामीर नौ के असबाब जल्द अज़ल्द पैदा फरमा। पालने वाले हजर उम्र की सादत नसीब फरमा। पालने वाले जो इस फरशा पर तशरीफ लाए तमाम की जायज़ शरई हाजात को पूरा फरमा। इन आंसुओं के सदक़े में जिक्र के सदक़े में तमाम मरीजों को शिफाए कामिल और आजला नसीब फरमा। परवरदिगार आज शब जुमा है, इस मजलिस का सवाब इस गिरिए का सवाब हमारे मरहूमीन को ईसाल फरमा। परवरदिगार आप हक़ मोहम्मद वाले मोहम्मद बेरोजगार मोमिन को बरसर रोजगार फरमा। साहिबाने रोजगार के रोजगार में बरकत वसत नसीब फरमा। बे औलाद मोमिन को मौला हुसैन की औलाद का वास्ता है, औलाद सालिहा नसीब फरमा। साहिबाने औलाद को अपनी औलाद के छतर बिस्त करने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार मुल्क पाकिस्तान में इस्तेकाम अता फरमा। मुसलमानों में आपस में प्यार मोहब्बत उल्फत का रिश्ता कायम फरमा। तमाम मोमिन की जान माल ज़ताबु की हिफाजत फरमा और तमाम मजालिम से इंतकाम के लिए आखिरी हुज्जत इमाम असर व ज़मा के ज़हूर में तअजील फरमा। हमें उनके आवान अंसार आशिकीन मुहिब्बीन में शुमार फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नक अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नक अंतत तव्वाबुर रहीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।